हाय फ्रेंड, हमारे पास एक एलजी का CRT टीवी आया हुआ है। इसमें पिक्चर तो आ रहा है पर साउंड नहीं आ रहा है, यानी कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो आइए हम आपको दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद में आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम इसको उसको ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद में हम आपको इसकी वोल्टेज चेक करके दिखाएंगे, जो कि हमने सप्लाई की वोल्टेज चेक किया, जहाँ पर हमें 109 वोल्ट के आसपास मिल रहा है, यानी कि हमारी पावर सप्लाई हो गई है। उसके बाद में हमें यहाँ पर 10 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए, वो भी प्रॉपर हो गए हैं। उसके बाद में जो साउंड आईसी पर जाते हैं 14 वोल्ट, ये भी प्रॉपर हो गए हैं, यानी कि यहाँ से तो हमें कोई दिक्कत देखने को नहीं मिल रही है। तो सबसे पहले हम इसकी जो साउंड आईसी है उसको चेक करेंगे, कहीं उसमें तो प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमें 7 वोल्ट मिल रहा है, यानी ये भी प्रॉपर ओके है। और यहाँ पर भी हमें 7 वोल्ट के आसपास मिल रहे हैं। तो छोटे छोटे ट्रांजिस्टर लगे रहते हैं, तो कभी कभार ऐसा भी होता है कि जो ट्रांजिस्टर ख़राब होने के कारण भी इसमें साउंड नहीं आता है। तो हमने चेक करके देखा तो हमारे साउंड आईसी भी ओके है, यानी कि साउंड आईसी भी प्रॉपर वर्क कर रही है, लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है। ऑडियो तो आ रहा है पर इसमें अपन जो ऑडियो लीड लगा रहे हैं तो उसमें कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है। तो सबसे पहले हम इसके जो ट्रांजिस्टर की है इसको हम ओपन करके देखेंगे और आपको बताएंगे कि इससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। तो फ्रेंड, यहाँ पर हमें 14 वोल्ट मिलना चाहिए, जो भी अभी हमको यहाँ पर नहीं मिल रहा है। यानी हो सकता है कि किसी वजह से यहाँ पर भी वोल्टेज नहीं आ रहा है, लेकिन हमने चेक किया तो हमें अपनी वोल्टेज तो पहुँच रहे हैं, पर यह हमारा मीटर सही से दिखा नहीं रहा था, इसलिए हमने दोबारा से चेक करके आपको दिखाएंगे। तो देखा फ्रेंड, यहाँ पर हमें कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर हमें 14 वोल्ट देखने को मिल रहा है, यानी कि देखिए फ्रेंड, मीटर की प्लॉट सही से काम नहीं कर रही थी, इसलिए नहीं देख रहा था। ये 14 वोल्ट हमें प्रॉपर होके मिल रहे हैं, यानी कि हमारा साउंड आईसी तो सही है, पर इसमें फिर भी साउंड नहीं आ रहा है। हमने जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है इसको ओपन करके देखेंगे। ओपन करने के बाद में हमने इसको ओपन कर दिया। अब हम इसमें चेक करते हैं कि इसमें साउंड आता है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड, हमने इसकी 2 पिन जो है ओपन कर ली हैं। ओपन करने के बाद में हमने चेक किया तो यहाँ पर भी अभी भी हमने इसमें लाइन दे देंगे। लाइन देने के बाद में हम आपको देखते हैं इसमें साउंड आता है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड, अभी भी इसमें साउंड नहीं आया, यानी कि अभी भी हमें साउंड की आवाज़ सुनाई इसमें नहीं दी। तो हमने इसको सोल्डिंग कर देंगे। सोल्डिंग करने के बाद में जो इसकी जो प्रोसेसर आईसी है, इस पर ऑडियो निकलता है, जो कि इसकी जो एंड वाली पिन है, इस आईसी है 12135। इस आईसी पर जो फर्स्ट से 60 नंबर पिन होती है, 60 से वो नीचे करके 59-58 पिन पे हमें ऑडियो देखने को मिलता है। तो हमने इसकी जो आईसी है इसको चेंज कर देंगे। चेंज करने के बाद में देखते हैं कि हमारा साउंड आता है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड, हमने जो आईसी को जो हमें इसमें जो 11105 जो इसको इसमें डालेंगे, तो हमने इसको आईसी को निकाल लिया है। आईसी निकालने के बाद में हम इसमें दूसरी आईसी हमने फिट कर दी है, और अब हम देखते हैं कि हमारा साउंड आता है या नहीं। यहाँ पर जो जंपर का तार टूटा हुआ था, तो हमने जिसको भी लगा दिया। अब हम देखते हैं इसमें साउंड आता है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड, इसमें साउंड प्रॉपर होके आ गया है, लेकिन हमने क्या है कि इसमें अलग से आवाज़ डाली है, तो इस कारण से हमें साउंड की आवाज़ आपको नहीं सुना सकते। लेकिन हम बाद में हम कोशिश करेंगे कि आपको ये साउंड की आवाज़ भी सुनाई दे। तो हमारा टीवी प्रॉपर होके हो गया। और हमारा वीडियो पसंद आए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।